देखते हैं इस सवाल को भी जो नंबर सिस्टम का है, बोलता है कि अगर 5 का पावर 501 है, अगर उसको 126 से भाग लगाते हैं तो रिमाइंडर क्या होगा? देखिए, सबसे पहले 126 के नज़दीक खोजिए 5 से क्या बन तो यह 125 बनेगा यानी 5 का क्यूब कर दीजिए और 3 को कितने से मल्टीप्लाई करेंगे 501 बनेगा 167 भाग लगाइए 126 से कितना बन गया 125 का पावर 167 और बटे 126 तो 125 और 26 इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा? -1 आएगा। तो यानी आपको बताना है कि रिमाइंडर कितना था, तो ये 126 में से इस एक को घटा दीजिए, 125 आपका रिमाइंडर हो गया, यानी सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। न चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन को जहाँ आपसे पूछा गया है कि आपको लीस्ट 6 डिजिट नंबर बताना है जो 18 का मल्टीपल है। लीस्ट 6 डिजिट यानी कि 1 लाख हो गया आपका। अब 1 लाख को 18 से भाग लगाइए, तो यानी आपका ये कितना बचेगा 18 पचे 90, 18 पचे 90, 18 पचे 90, 18 पचे 90 यानी रिमाइंडर कितना आ रहा है? रिमाइंडर आपके पास 10 आ रहा है, यानी 18 और 10 यानी कितने 10 से 18 कितना ज़्यादा है? 8 ज़्यादा है, यानी कि 10,000 में आप 1 लाख में 8 ऐड कर दीजिए तो आपका ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। देखते हैं अपने अगले सवाल को जहाँ पर आपसे पूछा गया है कि स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर बताइए जो कि रिमाइंडर 6 लीव करेगा जब उसको 7 से भाग लगाते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि 5 डिजिट का स्मॉलेस्ट संख्या क्या होता है? 10,000 होता है। अब 10,000 को अगर आप 7 से भाग लगाइएगा तो कितना हो जाएगा आपके पास रिमाइंडर पर कितना बचेगा? तो 7 एकम 7 हो गया, 7 चौक 28 हो गया, 7 दूना 14, 6 हो गया और 7 तिया 56 हो गया। यानी कि आपके पास जो रिमाइंडर है वो कितना आ गया? 4 आ गया। अब रिमाइंडर 4 आया लेकिन आना कितना चाहिए था? 6 का। तो 6 और 4 में कितने की कमी है? 2 की कमी है। यानी कि इसमें 2 जोड़ दीजिए तो 10,002 इस सवाल का उत्तर हो जाएगा। उस लिस्ट संख्या को बताइए जिसको कि अगर 1739 में जोड़ दिया जाए तो वो एग्ज़ैक्टली डिविज़िबल हो जाएगा 11 से। देखिए अगर 1739 को देखें आप 11 से भाग लगा के देखिए, 11 से भाग लगाएँगे तो 11 और 11 पचे 55 और 11 आठ 88 यानी आपको रिमाइंडर कितना आ रहा है? 1 आ रहा है। अब रिमाइंडर 1 आ रहा है तो डिवाइज़र में से इस 1 को घटा दीजिए तो यानी कि 10 यानी 1739 में अगर आप 10 जोड़ देंगे तो आपका जो नंबर है वो डिविज़िबल हो जाएगा 11 से।